ले जी, आज हम बना रहे हैं तंदूरी सब्जी। और सब्जी बनाने से पहले हम इसके मैरिनेशन के लिए सबसे पहले पत्ती का मसाला लगा रहे हैं शान का। उसके बाद हमने आप लोगों को दिखाया है तंदूर कमाल किस्म का हीट हो गई थी इसके अंदर। और फिर हम लोगों ने जाल बनाया और अपनी दोनों सब्जियों को इसके अंदर हमने फिट कर दिया। फिट करने के बाद मैंने इसका वेट किया, उठा के चेक किया कि सही है, टूटेगी तो नहीं। और उसके बाद हम जा रहे हैं ऊपर और फिर हमने सब्जियों को रखा इस तंदूर के अंदर। और उसके बाद हमने इसको ऊपर से बंद कर दिया था। 1 घंटे बाद हम लोगों ने निकाला और फिर ये सारा प्रोसेस आगे नजर आया। तो मुझे लगा कि थोड़ा सा अभी इसको ना क्रिस्पी और होना चाहिए। और फिर मैंने इसको उठा के अंदर रख दिया था और अब अगेन हमने जब बाहर निकाला तो फुल क्रिस्पी हो गया था। आप चेक कर सकते हैं इसका जूस कमाल का। और मैं आपको दिखाता हूँ कितना क्रिस्पी हुआ हुआ ये। अभी आपको चेक करवाते हैं, ये देखिए। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे गली हुई है। जरा क्लोज आना, ये देखो। ओए होए होए होए, ये चेक करें, फुल गली।